हेलो दोस्तों, अगर आपका स्टार्टर ऑन हो जाता है और मोटर से पानी नहीं आता है तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहे, क्योंकि इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कर देते हैं ना तो गारंटी देते हैं कि आप सीख जाएंगे कि कैसे आप प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर इस वीडियो को वॉच करने के बाद हर व्यक्ति हर इंसान अपना मोटर खुद ठीक करेगा। तो दोस्तों कैसे ठीक करेगा चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले क्या करना चाहिए, स्टार्टर के पास जाइए, कुछ नहीं करना है। स्टार्टर के पास जाने के बाद वोल्टेज मापिए। चलिए हम भी स्टार्ट करके देखेंगे क्या कंडीशन है इसका। देखिए दोस्तों, वोल्टेज मापते हैं। सबसे पहले वोल्टेज मापने के बाद हम स्टार्ट करके देखेंगे क्या कर रही है ये स्टार्टर। देखिए दोस्तों, स्टार्ट तो कर चुके हैं लेकिन बहुत ज़्यादा एम्पियर लेकर चल रही है ये स्टार्टर, बहुत ज़्यादा एम्पियर है। तो दोस्तों इस कंडीशन में क्या करना चाहिए, कुछ नहीं करना चाहिए। अगर हमारी जो स्टार्टर है एम्पियर शो करता है तो ढक्कना को ओपन करेंगे और दो कैपेसिटर इसमें लगाया गया है। देखिए लाइन को कट कर लेते हैं। सबसे पहले लाइन को कट कर लेंगे, उसके बाद दो कैपेसिटर लगाया गया है दोस्तों। उस कैपेसिटर को हम बाहर निकालेंगे खोलकर। और कैसे निकालेंगे, कैपेसिटर का दो वायर होती है दोस्तों, कहाँ पर कनेक्ट होती है, मोटर का रेड और पीला वहीं पर कनेक्ट होती है। तो दोस्तों आप कैपेसिटर का वायर को खोलिए तो एक फ़ोटो ले लीजिए, खींच लीजिए कि कैसे कनेक्ट किया गया है। आप उस तरह से फिर से कनेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो देखिए ये कैपेसिटर हम निकाल चुके हैं। ये इस पे 50 यूएफ का है ये कैपेसिटर। तो दोस्तों कैपेसिटर का ये पावर बोलते हैं, क्षमता बोलते हैं। तो दोस्तों 50 यूएफ का कैपेसिटर है दोस्तों। अब हम इस कैपेसिटर को जांच करेंगे। तो जांच किस प्रकार से करना चाहिए, कैपेसिटर का दोनों वायर देखिए, दोनों वायर डाल देते हैं दोनों प्लग में। उसके बाद दोनों वायर टच करेंगे। देखिए दोनों वायर सटाने के बाद पड़ाके जैसा आवाज़ आना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर कोई साउंड नहीं आया हमें, तो वो कैपेसिटर ख़राब हो चुकी है दोस्तों। ये हम कैपेसिटर लेकर आए हैं 45 यूएफ। देखिए लूती दिखाई दे रहा है, डरना नहीं है दोस्तों। इस तरह से ठेकाएंगे, देखिए इसी तरह पड़ाके जैसा आवाज़ आना चाहिए दोस्तों। कैपेसिटर आप चेक करते समय डरना नहीं है, चप्पल पहन लेना है या कैपेसिटर को जांच कर देना है। अगर हमारी कैपेसिटर खराब है तो चेंज कर देना है। इस कंडीशन में कैपेसिटर 80% खराब होती है दोस्तों। कैपेसिटर चेंज करने से हमारी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाती है। तो कुछ नहीं करना है। अब हम कैपेसिटर को कनेक्ट करेंगे। तो दोनों वायर कहाँ पर कनेक्ट करेंगे, कैपेसिटर का दो वायर हम खोले हैं, मोटर का पीला वाला वायर में और मोटर का रेड वाला वायर में। तो मेन सप्लाई कहाँ पर जाती है, मोटर का रेड वायर, मोटर का ब्लू वायर। तो दोस्तों इसको हम कनेक्ट कर देंगे, जैसे था वैसे हम जोड़ देंगे। ये 45 यूएफ का है, वो 50 यूएफ का था। तो दोस्तों 5-10 पॉइंट से 15 पॉइंट से अंतर नहीं होता है। 15 पॉइंट बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम ढकना को बंद करेंगे और लाइन देंगे। लाइन देने के बाद मेन सप्लाई देने के बाद हम चालू करेंगे और सबसे पहले वोल्टेज मापने के बाद ही चालू करेंगे। तो देखिए दोस्तों वोल्टेज मापते हैं, अब हम स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टार्ट तो हो चुकी है ये स्टार्टर, 10 एम्पियर से कम एम्पियर लेकर चल रही है। उस समय 15 एम्पियर लेकर चल रहा था दोस्तों, इस समय 8-7-8। तो दोस्तों हमारी जो प्रॉब्लम है लगभग में सॉल्व हो चुकी है हमें लग रहा है। तो चलिए आपको हम पानी भी दिखाएंगे स्टार्ट कर कर कि ये जो हमारी मोटर है कैसे पानी दे रही है। देखिए दोस्तों 8 एम्पियर आया है, देख सकते हैं 8 एम्पियर है। अब हम चलते हैं दोस्तों पानी के पास कि पानी ये मोटर कैसी दे रही है। तो दोस्तों भैया यहाँ पर खुश हो चुके हैं, बहुत अच्छा पानी ये मोटर दे रहा है, इनका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है दोस्तों। अगर यहाँ पर कोई मिस्त्री आता तो 500-600 रुपया ले जाता, तो आपने खुद से ठीक कर लिया है दोस्तों सिर्फ 100 रुपया 150 रुपया में। तो दोस्तों आप 100-150 में आप खुद से ठीक कर सकते हैं अपना मोटर को, स्टार्टर को। तो दोस्तों आप इस तरह से प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो दोस्तों आप इस तरह से सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों अगर आपका स्टार्टर ऑन करते हैं, ऑन हो जाती है और मोटर से पानी नहीं आता है तो कुछ नहीं करना है।
ऑन करने के बाद ऑफ करना है। अगर ऑन ऑफ होता है तो एम्पियर देखना है कि ऑन करने के बाद हमारी जो एम्पियर है कितना एम्पियर लेकर चल रही है। तो एम्पियर अगर ज़्यादा है, ये नहीं रहेगी तो अभी चिंता का विषय है दोस्तों। अगर एम्पियर ज़्यादा है तो कुछ नहीं करना है, डरना नहीं है। तो एम्पियर ज़्यादा है तो ढकना को ओपन करेंगे। अगर स्टार्टर बंद चालू होती है तो ढकना को ओपन करने के बाद हम कैपेसिटर को चेक करेंगे। अगर हमारी कैपेसिटर ख़राब हो जाती है तो नई कैपेसिटर इसमें फिट कर देंगे, हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है दोस्तों। 80% यही फॉल्ट आता है दोस्तों। उम्मीद करते हैं कि आप सीख गए हों।